दोस्तों, ये लोग लड़की देखने आते हैं तो ये लोग कहते हैं कि लड़की करती क्या है। तो इस लड़की की माँ कहती है कि जी मेकअप आर्टिस्ट है। तो ये औरत कहती है हाँ वही लिटापोती। तो ये औरत कहती है कि मेकअप के अलावा कुछ आता है या नहीं। तो ये लड़की की माँ कहती है जी हाँ। तो ये औरत कहती है मुझे तो लगा बस जवान चलाती है। तो ये औरत कहती है कौन सी कार, सोची देने को। तो इस लड़की का बाप कहता है मारुति। तो यह औरत अपने बेटे से कहती है कौन सी कार देखी थी उस दिन। तो यह लड़का कहता है होंडा सिटी। तो यह औरत कहती है भाई साहब हमें तो ये वाली कार चाहिए। तो यह लड़की कहती है आंटी जी क्या मैं आपका एक बार मेकअप कर सकती हूँ। तो यह औरत कहती है हाँ ठीक है कर दे। तो अब जो इस औरत के साथ होगा साथ, उसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो भोलेनाथ का नाम लेकर मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जब ये लड़की उस औरत को लेकर आती है तो उसके सिर पर लिखा होता है भिखमंगी।